हेलो फ्रेंड्स। आपको कफ़ है काफ़ी समय से और आपका कफ़ ठीक नहीं हो रहा है, तो इसके लिए अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो आप किसी भी डॉक्टर से ये आयुर्वेदिक कफ़ सिरप ले सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। डाबर का हनी टच के नाम से कफ़ सिरप आता है, उसे आप लीजिए। 2 टीस्पून सुबह, दोपहर, शाम को। इसके साथ गुनगुना पानी लीजिए और कुछ स्पाइसी और ऑयली खाने का परहेज़ कीजिए। आप देखेंगे आप जल्दी ठीक हो जाएंगे। आपको कफ़ से राहत ज़रूर मिलेगी।